ये डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड है, E6440 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन किया है तो ये इसकी चार्जिंग की लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही, बिल्कुल डेड कंडीशन है। इसका पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो ये बिल्कुल डेड कंडीशन है, किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें आया है रिपेयरिंग के लिए। तो इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है, किस एरिया में प्रॉब्लम आ रही है इसकी। तो उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन कर लेंगे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड है, E6440 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन किया है तो ये इसकी चार्जिंग की लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही, बिल्कुल डेड कंडीशन है। इसका पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो ये बिल्कुल डेड कंडीशन है, किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें आया है रिपेयरिंग के लिए। तो इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है, किस एरिया में प्रॉब्लम आ रही है इसकी। तो उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन कर लेंगे पहले। बिस्मिल्लाह, सबसे पहले इसकी बैटरी उतार लेंगे। ठीक है, अभी इसका जो है ना बैक से ये स्क्रू लगे हुए हैं, ये स्क्रू इसके ओपन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह, ये स्क्रू ओपन करके इसके तो इसका मदरबोर्ड जो है ना वो बाहर निकालना पड़ेगा हमें। नीचे डी कवर ओपन हो गया इसका। तो ये सामने आ गया मदरबोर्ड हमारे, लेकिन ये कंप्लीट जो है ना बोर्ड बाहर निकालना पड़ेगा, कैसे ये चेक नहीं होगा। ये डीवीडी है इसकी। अभी ये मुकम्मल स्क्रीन इसके ओपन कर लेते हैं। स्क्रीन ओपन करके तो फिर इंशाल्लाह जो है ना बोर्ड निकालते हैं बाहर इसका। बिस्मिल्लाह, पीछे अब ये कीबोर्ड जो है ना इसका इंशाल्लाह ओपन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह लें जी, ये सी पैनल ओपन हो गया इसका। ये बोर्ड आ गया इसका बाहर। ठीक है, अभी ये मदरबोर्ड इसका निकाल लेंगे। निकाल के फिर इंशाल्लाह चेक करते हैं ये जो प्रॉब्लम टर्निंग ऑन की आ रही है ये किस एरिया में आ रही है। कार्बन वगैरह चेक कर लेंगे, उसके बाद इसकी 3-5 वोल्ट की सप्लाई है वो चेक कर लेंगे। पहले बोर्ड बाहर निकाल लेते हैं इसका। बिस्मिल्लाह लें जी, ये बोर्ड आ गया बाहर इसका। तो अभी चेक कर लेते हैं इसको। 3-5 वोल्ट की जो सप्लाई है वो चेक कर लेंगे। ये पिन निकालेंगे, इसकी चार्जिंग की पिन लगाएंगे इसको। जी बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये चार्जर इसको प्लग इन की है। ये चेक कर रहे हैं, ये टर्निंग ऑन हो गया। ये इसका प्रोसेसर भी हीट अप होना स्टार्ट हो गया। ठीक है, ये स्टार्ट हो गया तो ये रनिंग ऑन हो गया। ये इसका सीमोस जो है ना वो हमने उतारा था, जिसकी वजह से ठीक है ये सीमोस लगा हुआ है इसका। तो सीमोस उतरने से इसकी जो फैक्ट्री सेटिंग इसकी रीसेट हो गई है। तो इस वजह से ये प्रॉब्लम जो है ना आ रही थी। सीमोस उतारते तो हो सकता है कि अंदर भी ऑन हो जाता,
मदरबोर्ड को कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इसको भी पैक करते हैं। पैक करके तो फिर इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं। इसका डिस्प्ले लेते हैं, लेकिन डिस्प्ले जो है ना इसका हम ले लेंगे मदरबोर्ड का बाहर ही। ये लगाते हैं इसको। नीचे ये टर्निंग ऑन हुआ है, तो ये डिस्प्ले देखते हैं इसका। ऑफ हुआ है, सीमोस नहीं है इसका। इसका ऐसे ही ऑन होके ऑफ होगा, दोबारा से जो है ना फिर ऑन होगा। ये पावर वाला बटन पुश किया मैंने, ये ऑन हुआ अभी। ये चेक करेंगे, डिस्प्ले आ गया इसका। ठीक है, अभी इसको पैक कर लेते हैं, फिर पैक करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये पैक कर दिए कंप्लीट। तो अभी ये टर्निंग ऑन करता हूँ मैं। ये ऑन हुआ है, ये डिस्प्ले आ गया इसका। अभी ये विंडोज़ की रन हो रही है, बिल्कुल ओके हो गया। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।